नमस्कार दर्शक बंधु प्रवास व टीचर आपमान को स्वागत। सक्रिय लघुचाप 3 जिला को बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा सतर्कता जारी करछि। तेबे संपूर्ण अपडेट जानिबा पूर्व वीडियोटी को लाइक करी चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु एवं पाखरे थिबा बेल आइकन टी को ऑन कर दियंतु जहा फल रे नवा नवा वीडियो नोटिफिकेशन आपन पाखरे पहुंची पारिबो। तेबे देरी न करी चलंतु जानिबा आजिर खबर। एबे बड़ खबर सामना को आसीछि। दक्षिण बांग्लादेश और संलग्न अंचल में मौसुमी सक्रिय रही जार प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा जारी रही। आगामी 2 घंटा 3 जिला को बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा सतर्कता दी जाएगी। सबू जिला गुड़िक हूँ सुंदरगढ़, कोरापुट, मालकानगिरी जिला। सेपटे 5 जिले में प्रबल वर्षा होवार संभावना रही। आसंता 2 दिन पर्यंत एभली स्थिति लगी रहिबो। मंगलवार सकाल सुधा जाजपुर, भद्रक, बालेश्वर, मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़, नवरंगपुर, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, कोरापुट आदि जिले में प्रबल वर्षा हो पाए। तेज आसंता 20 तारिख में केन्दुझर, सुंदरगढ़, देवगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर और बरगढ़ जिलार 1-2 स्थान में प्रबल वर्षा होगा जाउथबा बेले पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी करपटे राज्य में वज्रघात 2 दिन में 16 जनकर जीवन गला। तेणु सतर्क रहा पाणीपाग विशेषज्ञ मैंने परामर्श देते। तेज दर्शक बंधु एमती लेटेस्ट खबर पाइबापी आम चैनल सहित जड़ित रुहतु और चैनल नवा वीडियो लाइक कर चैनल सब्सक्राइब कर दियंतु।